नमस्कार दोस्तों, मैं आपकी दोस्त डॉक्टर लक्ष्मी मीणा आज एक नए टॉपिक के साथ। दोस्तों, कई बार लोगों को सूखी खांसी चलती है और वो बंद नहीं होती है, कई सारी दवा लेने के बाद भी। आज मैं आपको ऐसा सटीक उपाय बताने जा रही हूँ, घरेलू आयुर्वेदिक, जिससे 30 मिनट के अंदर आप अपनी खांसी को हमेशा के लिए छूमंतर कर सकते हैं। दोस्तों, आपको क्या करना है, 5 ग्राम फिटकरी लेनी है, उसको तवे पर सेक लेना है। 5 लौंग लेनी है आपको, उसको भी तवे पर सेक लेना है। इन दोनों को पीस लेना है और गुड़ के साथ सुबह शाम गर्म पानी के साथ आपको इसका सेवन करना है। आप देखेंगे कि आपकी खांसी हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़रूरतमंद लोगों को इसका लाभ मिल सके। ऐसी रोचक जानकारियों के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।